मुझे बनाना है एक ऐसा सीक्रेट रूम जिसे कोई भी ना ढूंढ पाए। इसके लिए यहाँ पे बहुत सारे रूम है जिनके अंदर जाके मैं सीक्रेट लोकेशन ढूंढ रहा था। और इस कबर्ड के अंदर सीक्रेट रूम बन तो सकता है पर यहाँ पे मजा नहीं आएगा। इसीलिए मैं लकड़ी की दीवार बनवाने लग गया जिसके पीछे हमारा सीक्रेट रूम बनेगा। लकड़ी की दीवार के ऊपर वॉलपेपर लगाने के बाद इसकी एंट्रेंस फोटो फ्रेम से कवर कर दी जिससे ये एकदम रियल लगे। फिर मेरे दोस्त ने पूरे फार्म हाउस के अंदर सीक्रेट रूम ढूंढना शुरू कर दिया क्योंकि उसे जीतने पे 20,000 रूपए मिलेंगे। अब हमारा सीक्रेट रूम अंदर से कैसा दिखता है और क्या मेरा दोस्त इसे ढूंढ पाएगा वो तुम यहाँ क्लिक करके देख लो।